मजे लगे थले पैर वाली जगह ना ढिली करो, पैर वाली जगह ना ढिली करो। जल्दी ना फर्क हो कैमरा चला रहे हैं ना, चलाएंगे रखो फसिया ना कड़ी और बड़े दाम नजर आ रहे जी सर। बड़े दाने बहा के करने पता लगे ना तो दाद भी दसे बड़े के कितने ठीक है निकालो, ठीक है निकालो, ठीक है अगला 2 किलो गुड आगे गुड ठीक है ठीक है नज़ीर बस निकालेगा मच्छी। हेलो हेलो 2 बजे थोड़ा निकाले ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है मदी नज़ीर को देते जाओ, नज़ीर मदी पकड़ के फेंको छक्का मारदा रहा ठीक है ठीक है ठीक है बस बेटे दाने सामने करो लगा मजा आ रहा है बरसा जरा हाथ रख के फिर मूवी जरा बन जाए सही कर ठीक है यार तुम ये दाने काट लो फसल छक्का भी ना मार कर लो। ये क्या साइज है, क्या साइज है अच्छा 2.5 किलो अगर 2.5 किलो ठीक है मच्छी फंसी है बस उतना करो मछली कितना बड़ी मछली कारी के ऊपर करके सिल्वर में दिखाओ, कोई गल नहीं। इसका क्या वजन है बस अभी तक कितना वजन है 2 किलो वजन है पीछे करो मछली से तंग हो गया बस हमें दिखाओ, सिल्वर में दिखाओ ना मूवी बने सिल्वर तक सामने नजर आए 2.5 किलो ठीक है
पीछे पीछे बस दिखाओ। और ये क्या, ये गेंद को कैच कर लेंगे। ठीक है वहाँ पे ना खड़े हो वरना मच्छी लगेगी। बरसा को बड़ा बनाना तो और सामने कर सकते हैं। अच्छा ठीक है, कोई मच्छी जाली ना करे ब्लाड। जाल साफ हो गया। तो जाओ ऊपर करके दिखाओ। पूरा जाली तो चुप रहो, पूरा जाली तो चुप करो। ठीक है, दो बड़े दाने काट के बाहर जाओ फंसी ओ काबू किया। ए तो बड़ा है। नहीं ये नहीं काबू होएगा, ये काबू हो गया। अरे नहीं ये तो पक्के हाथ, दोनों पक्के हाथ। क्या वजन है? 3 किलो। माशाल्लाह। अच्छा ठीक, वेरी गुड। लाओ ठीक। ठीक है, बच्ची तंग हो रही है ना, आप तंग हो रहे हैं? अच्छा छोटी छोड़ दो। ठीक है, ठीक है, याद करो जो याद करना है। कर दो। ठीक है, रुक जाओ 1 मिनट। नजीर है जो साहब फोन कर रहे हैं, साहब फोन कर लेना, थोड़ी नीचे कर लो ना। 4 किलो की कटो थे बाद में करो दोस्त गुलफाम 4 किलो। जी सर। सिल्वर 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 सारियाँ पौने 2 किलो ने सारियाँ सिल्वर। जी सर। हमारी मच्छी है ना जो ए फार्म है जनाब, ये तो ये वाली मच्छी है, हम जाली से लगा देना हमको ये मिल जाएंगे। जी सर बिल्कुल। बहुत बढ़िया याद कर दियो, याद साफ करे, याद कर दो, टाइम कर दो, साफ कर रहे हैं, याद करो, याद करो भाई, याद करो, शाबाश, वापस याद कर दियो। गेट अलग भी बनानी है। अस्सलाम वालेकुम। जी जी